हेलो गाइस, वेलकम टू द चैनल। और आज हम बात करने वाले हैं अपने Realme Narzo 20 स्मार्टफ़ोन में अपने रिंगटोन कैसे चेंज करें। तो काफ़ी सिंपल सी स्टेप है जो आपको फॉलो करनी है, और आप बिना स्किप किए वीडियो देखिए और पूरा देखिए प्लीज़। और जो है, वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरा चैनल भी जो है सब्सक्राइब कर दीजिए, और जल्दी से जल्दी शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें जाना होगा सेटिंग्स में सेटिंग्स में जाने के बाद जो है आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, जिसमें से आप लोग क्लिक करना है साउंड एंड वाइब्रेशन को भी क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन जो है मिल जाएंगे। मगर आपको जो है क्लिक करना है सिम वन रिंगटोन या सिम टू रिंगटोन, जिस भी सिम की रिंगटोन आपको चेंज करनी है उसे क्लिक कर देना है सिंपली। तो उसको क्लिक करने के बाद जो है आपको ये नई नीचे जो है आपको सारी इनबिल्ट रिंगटोन जो है आपको मिल जाएंगी। मगर हमें चाहिए सॉन्ग वाली रिंगटोन, जो कि है यहाँ पे आपको मिलेगी सेलेक्ट फ्रॉम फाइल्स। जो भी आपकी फ़ाइल्स में जो रिंगटोन होगी या सॉन्ग्स होंगे वो आपको सारे यहाँ पे मिल जाएंगी। और यहाँ पे किसी भी सॉन्ग को क्लिक करने के बाद या रिंगटोन को क्लिक करने के बाद आपकी रिंगटोन जो है चेंज हो जाएगी। तो यही सिंपल सी स्टेप है जो आपको फॉलो करनी है, और जो है आपकी रिंगटोन जो है चेंज हो जाएगी, और आप जो है अपनी मनपसंद रिंगटोन लगा सकते हैं। तो मैं आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो हेल्पफुल थी तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो चैनल को, हो सके तो लाइक कर दो और कमेंट में कर देना। थैंक यू वेरी मच।